हेलो दोस्तों, आज बनाने जा रहे हैं ऑमलेट 5 अंडों का, जिसमें अपन पनीर, ब्रेड, प्याज, हरी मिर्च, बटर, चीज़, सॉस, मैगी मसाला और ये अपना मसाला, घर का मसाला, नमक वगैरह, ये सब अपन इसमें डालेंगे और एक शानदार ऑमलेट बनाएंगे आज। ये पैन हमारा, इसमें बनाएंगे। बनाना स्टार्ट करते हैं।